है गाइस, अगर आपके पास एक इन्फिनिक्स का मोबाइल है, चाहे हो किसी भी मॉडल का, उसमें दो स्पीकर है, एक स्पीकर स्लो हो चुका है या बंद हो चुका है, तो आज शुरू में आपको पूरी सोल्यूशन बताऊंगा कि आपको इस प्रॉब्लम को किस तरह सॉल्व करना है। तो बहुत ईजी है। तो फर्स्ट आप वाला इन्फिनिक्स के मोबाइल की सेटिंग ओपन करो, आपको कुछ ऐसा इंटरफेस नजर आएगा। इसके बाद आराम से स्क्रॉल करो, नीचे आपको एक ऑप्शन नजर आएगा स्पेशल फंक्शन का, तो अपनी स्पेशल फंक्शन पर क्लिक करो। ठीक है, तो आपको अगेन कुछ इस तरह इंटरफेस नजर आएगा। इसके बाद अगेन आप नीचे स्क्रॉल करो, नीचे आपको एक ऑप्शन नजर आएगा एक्सेसिबिलिटी का, तो अपनी एक्सेसिबिलिटी पर एक बार क्लिक करो, तो आपको अगेन कुछ इस तरह इंटरफेस नजर है। एक बार फिर से स्क्रॉल करो। ठीक है, तो स्क्रॉल करो, नीचे आपको ऑप्शन नजर आएगा मोनो ऑडियो का, जैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो इस साइड आपको छोटा सा बटन नजर आएगा, तो फर्स्ट आप अपनी छोटा सा बटन को ऑन कर लेना है। ठीक है, तो इसके बाद नीचे आपको एक लाइन नजर आएगा ऑडियो बैलेंस का, तो आपने इसको बैलेंस कर देना है। किस तरह बैलेंस करना है, जो ग्रीन डॉट नजर आएगा अपनी उंगली से पकड़कर इस लाइन के दरमियान पे रखना है। जो ब्लैक कर्सर आपको नजर आएगा तो आपने वहीं पे ले आना है, जैसे मैं कर रहा हूँ आपने वही कर लेना। तो इसके बाद आपके दोनों स्पीकर से आवाज़ निकलेगा। तो आप इस तरीके से अपने इन्फिनिक्स के मोबाइल की स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक करो। अगर आप चैनल पर नहीं हो प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट करो यार, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो।